अबे ओए बुड्ढे, तू मेरी बंदूक वाली पेंटिंग को क्यों काट रहा है? तुझे पता नहीं आज हमारे कॉलेज में पेंटिंग कंपटीशन है। अगर तूने मेरी पेंटिंग को काटना बंद नहीं किया तो मैं कंपटीशन हार जाऊंगा, और बुड्ढे में कंपटीशन हार गया तो मैं तुझे घर से निकलवा दूंगा। बेटा मैं तुम्हारी पेंटिंग को काट थोड़ी ना रहा हूँ, मैं तो पेंटिंग का एक्स्ट्रा पार्ट हटा रहा हूँ ताकि तुम्हारी बंदूक वाली पेंटिंग सबसे अलग दिखे और तुम ये कंपटीशन आसानी से जीत जाओ। सॉरी दादाजी, मैं तो आपको गलत समझ रहा था। आप तो मुझे जिताने के लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं, लेकिन ये जो बच्चे वीडियो देख रहे हैं ये मेहनती लोगों को सपोर्ट नहीं करते। ये बच्चे तो कसम देने वाली वीडियो को ही लाइक सब्सक्राइब करते हैं। राजू बेटा बिल्कुल चुप हो जाओ। ये बच्चे कसम देने वाली वीडियो को लाइक सब्सक्राइब नहीं करते। ये बच्चे तो हम जैसे मेहनती लोगों को सपोर्ट करते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके दिखा दो अपना असली पावर। अरे वाह दादाजी, इन प्यारे बच्चों ने तो सच में लाइक और सब्सक्राइब कर दिया। बच्चों कमेंट में अपना नाम जरूर बताओ।